देखना इस बार तो तुम्हारे गोरे गोरे गाल पर रच कर गुलाल लगाऊंगा। अच्छा जी, मैं भी तुम्हें छोड़ने वाली नहीं हूँ बच्चू। अच्छा जी, तो लाडो रानी यहाँ मजनू के साथ इश्क फरमा रही हैं। एक काम करने को बोल दो तो मौत आ जाती है महारानी को। ननद जी, बालकनी में क्या कर रही हो? चलो, नाश्ता नहीं करना? भाभी को देखकर ननद के तोते उड़ जाते हैं। इस भाभी ने तो नाक में दम करके रख दिया, जब देखो कबाब में हड्डी बनने चली आती है। तुमने कुछ कहा क्या ननद जी? अब मैं नहीं तो भाभी, वो तो अंदर काफी सफोकेशन थी, इसलिए मैं ठंडी हवा खाने आ गई। चलते हैं। इसी तरह नित्या अपने पड़ोस वाले बॉयफ्रेंड से इश्क लड़ाती है, कभी छत पर तो कभी बालकनी में बातें करती, तो कभी चोरी छिपे बाइक पर बैठकर घूमने जाती। देखते देखते होली का बाजार लग जाता है। विधि बहू, शादी के बाद ये तुम्हारी ससुराल में पहली होली है। चलो, तुम्हारे खातिर थोड़ा सा साज श्रृंगार की खरीदारी करनी है। जी माँ जी, मैं भी आती हूँ। तभी नित्या बीच में टांग अड़ाते हुए बोलती है, माँ मैं भी आपके और भाभी के साथ शॉपिंग करने चलूंगी, मुझे भी होली के लिए सूट लेना है। ये होली के नाम पर कुंवारी ननद के मन में कुछ ज्यादा ही लड्डू फूट रहे हैं। वैसे तो हर वक्त कटी फटी जीन्स टॉप पहनकर मैडम बनती है, इसे सूट पहनने का बुखार कहाँ से चढ़ गया। थोड़ी देर में दोनों नंद भाभी शारदा के साथ होली के बाजार में आ जाती हैं। ये देखो बहन जी, ये लाल रंग की साड़ी आप पर खूब खिलेगी, एकदम नया पीस है। ठीक है भैया, इसे पैक कर दीजिए। वाह यार, ये टोमेटो कलर की साड़ी कितनी प्यारी लग रही है। मेरा भी मन है इस होली पर साड़ी पहनने का, मगर मेरी चंट भाभी को शक पैदा ना हो जाए। भैया, मुझे डिट्टो इसी कलर का सूट दिखा दो प्लीज। मगर ननद जी, ये गहरे लाल रंग की साड़ी सूट सुहागिनों पर जचता है। तुम कुंवारी हो, सफेद रंग का सूट ले लो। भाभी प्लीज, आप मेरे लिए रोक टोक मत करो, मुझे पहनना है तो चॉइस मेरी होनी चाहिए। घमंडी कुंवारी ननद दुकानदार के आगे भाभी को झाड़ देती है। वहीं विधि को चूड़ी बिचवा सिंदूर खरीदते देख ननद को भी अरमान जगता है। मैं भी इस होली पर मेरे कबीर के नाम का सिंदूर लगाऊंगी, मगर इनके सामने खरीदूंगी तो मेरी जलकुकड़ी भाभी सवाल का पिटारा खोलकर बैठ जाएगी। माँ आप ये सब खरीदो, मैं सैंडल देख कर आती हूँ। इस तरह कुंवारी ननद बहाना लगाकर दूसरी कॉस्मेटिक की दुकान से सिंदूर बिछुआ वगैरह खरीद लेती है। इसी तरह होली का दिन आ जाता है। नित्या का बॉयफ्रेंड सुबह से ही गली में भटकने लगता है। वहीं नित्या किसी शादीशुदा दुल्हन की तरह लाल चूड़ी, सूट, बिंदी, लिपस्टिक लगा लेती है और अपनी भाभी के कमरे के बाहर से गुजर रही होती है। हैप्पी होली ऋषभ जी, अब चलिए जल्दी से ये सिंदूर मेरी मांग में भर दीजिए। ऐसी मान्यता होती है कि होली में पति के हाथों से सिंदूर लगाने से प्यार और गहरा होता है। अच्छा जी, तो ठीक है, ये लो मेरी प्यारी धर्मपत्नी। बाहर खड़ी नित्या ये देख लेती है। अरे वाह, आज तो मैं भी मेरे कबीर की सुहागन बनना चाहती हूँ। नित्या कमरे में सिंदूर की डिब्बी लेकर दबे पांव छत पर चली जाती है। उसे जाते हुए विधि